अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सर्दी का दूध बना रहे हैं। ये आजकल सबको ये मौसम ऐसा है कि सबको सर्दी हो रही है, इसलिए हल्दी का दूध बना रहे हैं। मस्का हमने 2 टेबल स्पून लिए। इसके लिए मस्का लिए हैं कि मस्के से सर्दी पिघल के फटाफट जाती है। इसके लिए 1 गिलास ये दूध बनाएंगे। 1 गिलास बड़े लोग ने पीने का और छोटे लोग ने आधा गिलास, मतलब 10 साल के बच्चों लोग ने। और एकदम छोटा बच्चा है, समझो 1 साल का 2 साल का, तो उसको 2 चम्मच पिलाने का। ये देखो 2 टेबल स्पून हमने ये लिए, मस्का लिए। हमने शक्कर हमारे हिसाब से लिए, आपको शक्कर ज्यादा चाहिए कम चाहिए वैसा ले। 3 टेबल स्पून हमने शक्कर लिए। ये अजवान लिए 1 टेबल स्पून। ये अजवान को पीस के लेंगे। और ये जीरा है, ये देखो ये बघार में डालेंगे मस्के के अंदर। हाँ, इससे भी अच्छा मतलब ये हो जाएगा। अभी देखो ये 1 टेबल स्पून जीरा है, 1 टेबल स्पून अजवान है, 1 टेबल स्पून काली मिर्ची पाउडर है, और 1 टेबल स्पून हमने हल्दी लिए, और 1 टेबल स्पून जीरा पाउडर लिए। अगर आप सब अक्खा लेना चाहते हैं तो अक्खा लेके छानना पड़ता है, इसके लिए हमने अक्खा नहीं लिए हैं। ये देखो अभी ये हमने पीस के भी, इसको पीस के लेना है। बाकी सब फटाफट बनता है, जल्दी जल्दी ऐसा बनाओ और सर्दी में पियो। हमने पहले सर्दी का काढ़ा भी बताया पुदीना का, वैसा भी बना, उससे भी होता है इससे भी होता है। अभी हम बना रहे आपको बता। 1 लीटर दूध में ये सब लगेगा। हम 1 लीटर दूध को पकाने रखे थे, देखो पका के लिए हैं अच्छा आधा घंटा। अभी हम मस्का डालेंगे, दूसरा बर्तन लेंगे करके एक साइड में रख दिए। अभी मस्का डालेंगे, दूसरा बर्तन लिए, इसमें मस्का डालेंगे। गैस चालू किए, मस्का डालेंगे, उसके अंदर जीरा डालेंगे। थोड़ा मस्का को थोड़ा पिघलने देंगे। मस्का मतलब बटर। अभी बटर पिघल गया, अभी जीरा डालेंगे। ये जल्दी जल्दी बन जाता है, फटाफट ऐसा बनाने का। और गर्मा गर्म पीने का, ठंडा करके नहीं पीने का। जीरा को भूनेंगे अच्छे से। देखो जीरा हो गया, अब ये दूध डाल देंगे। 1 लीटर का हिसाब बता रहे हैं। आप अगर ज्यादा बनाना चाहते हैं तो देखो मसाला आप बढ़ा के ले सकते हैं। हल्दी अगर ज्यादा चाहिए तो ज्यादा डालो, क्योंकि हमने 1 टेबल स्पून लिए हैं, हमने हिसाब से लिए हैं, क्योंकि हल्दी से ही सर्दी पिघल जाती है, मस्के से, हल्दी से। अभी देखो अभी हम जीरा पाउडर डाल दिया। हाँ, अभी हल्दी पाउडर डालेंगे, अभी काली मिर्च पाउडर डालेंगे, अभी अजवान पीस के लिए वो डालेंगे। बच्चे बड़े सब पी सकते हैं शौक से। शक्कर डालने का अपने हिसाब से। देखो आपको अगर मीठा और चाहिए तो और शक्कर ले सकते हैं आप। हमने कम लिए क्योंकि हमको कम मीठा लगता है, इसके लिए। अभी इसको अच्छे से बारीक गैस पे पकने देंगे 15 मिनट। बन के तैयार है, एकदम फर्स्ट क्लास। अभी ये हम इसको छानेंगे छन्नी से और आपको सब करके बता देंगे। ये देखो अभी छान के बता रहे आपको। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी ऐसा छानने का और गिलास में डाल के पी लेने का। बड़े लोग ने 1-1 गिलास और छोटे लोग ने आधा गिलास, 10 साल के बच्चे से। और एकदम छोटा बच्चा 1-2 साल का है तो उसको 2 टेबल स्पून। और जो पेट से औरत रहती है उसको नहीं देने का बिल्कुल, क्योंकि ये गर्म है, इसका सर्दी पिघल जाती है। तो बच्चे वाले मच्छर जो पेट में रहता है, वो पेट से रहती है औरत, उसको नहीं देने का। हल्दी का दूध बनाए हैं, ऐसा बनाओ, हमारे तरीके से बनाओ, ऐसा पिलाओ, बच्चे लोग को पिलाओ, परिवार को पिलाओ, सर्दी जाने के लिए पिलाओ। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, मैं किचन को आगे बढ़ाओ प्लीज। अल्लाह हाफिज।